दोस्तों, अगर आप राम मंदिर के दर्शन के लिए सोच रहे हैं या जाने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए खास होगा। सबसे पहले दोस्तों जानते हैं, जो भक्त हवाई जहाज से पहुंचना चाहते हैं अयोध्या, उसके लिए अगर आप फ्लाइट से अयोध्या जाने की सोच रहे हैं तो लखनऊ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या से सबसे पास हवाई अड्डा है। इसके अलावा गोरखपुर, प्रयागराज और वाराणसी हवाई अड्डों से भी पहुंच सकते हैं। अब दोस्तों जानते हैं ट्रेन से कैसे पहुंचे। आप देश भर के अलग अलग शहरों से अयोध्या के लिए ट्रेन पकड़ सकते हैं। अयोध्या जंक्शन से राम मंदिर की दूरी लगभग 6 किलोमीटर है।